नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि आजकल बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है और जब मौसम चेंज होता है तो बहुत सारी समस्याएं भी साथ में लेके आता है। तो बच्चे, बूढ़े या बड़ों, सबको आजकल सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी हो रही है। तो खांसी जब आती है तो दवाइयाँ तो हम लेते ही हैं, लेकिन जब तक वो उसका असर आता है तब तक खांसी से बेदम होने लगते हैं। खांसी कभी कभी इतनी ज़्यादा आती है कि हमको समझ में नहीं आता है कि क्या करें। तो हमें लगता है कि कुछ दवाइयों के साथ साथ कुछ घरेलू इलाज भी कर लेना चाहिए ताकि हमको जल्दी से रिलीफ मिले। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको खांसी आ रही है और बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है तो क्या घरेलू इलाज करें। इसके लिए वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कह दूं, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और अपने फ्रेंड्स को भी रिकमेंड करें। तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए बताते हैं आपको कि कैसे रेमेडीज़ बनानी है। इसके लिए हमको 4 चीज़ें चाहिए होंगी। अदरक का टुकड़ा है और काली मिर्च है 8-10, लौंग है और शहद है। कोशिश करिए शहद अच्छी क्वालिटी का हो। और ये चारों चीज़ें जो हैं वो हम मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले अदरक ले लेते हैं। इसको हम इसका रस निकालने के लिए पहले इसको कद्दूकस कर लेंगे और कद्दूकस करने के बाद इसे एक पतले साफ कपड़े में लेके और इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो हम निचोड़ेंगे इसको तो इतने से ही अदरक में ढेर सारा इसका रस निकल आएगा। लगभग 1 स्पून हो गया है इसमें अच्छे से। अब इसमें इतना ही मात्रा में शहद मिला देंगे। शहद, अदरक और जो काली मिर्च और लौंग थी उसको हम बारीक बारीक कूट लेंगे और कूट के उसको भी इसी में मिला देंगे। ये इतना जो है वो 2 से 3 बार तक के लिए पर्याप्त होता है। इसको लीजिए और ऊपर से चाहे तो गर्म पानी पी लीजिए, आपको बहुत राहत मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।